चीज़ पर नज़र रखें, मैं क्या कर रहा हूँ ध्यान से देखेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें जो है एक चार्जिंग का सेल भी लगाया हुआ है। देखिए एक सर्किट लगाई हुई है जिससे कि ये चार्ज होता है। अभी फ़िलहाल हमें जो है इसका सारा डायग्राम निकालना होगा। देखिए ये एक लाइट है बहुत छोटी सी, यही लाइट है जो बहुत तेज़ जलती है। सारा सिस्टम इन्होंने किया हुआ है और हमें जो है इसको खोलना होगा। सबसे पहले जो है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इसको जो है यहाँ से हटा दिया जाए। ये देखिए ये वायर है बैटरी का, यहाँ से निकालना होगा। इस वायर को यहाँ से निकालना होगा इसके अंदर से। बस अब ये बैटरी जो है यहाँ से हट सकती है दोस्तों। कुछ इस तरह से ये जो है बटन का जो है दे रखा। चलिए मैं इसको निकालता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों मैंने जो है इसका ये ढक्कन जो अलग कर दिया है बिल्कुल बाहर का, और ये कुछ इस तरह से यहाँ से खुल गया है। और ये है इसका सर्किट जो इस पूरे काम को अंजाम देता है। ये देखिए, और यहाँ पर जो है हमारे जो है वायर जो है यहाँ पर है, ये दिख रहा है आपको, ये वायर है। इन वायर को जो है हमने यहाँ से डिसोल्डरिंग करके अपने इस वायर को जो है डायरेक्ट जो है इसमें डाल करके यहाँ पर जॉइंट कर दूँगा। एक गांठ लगानी ज़रूरी है। ये देखिए इसमें इन्होंने भी जो है यहाँ पर गांठ लगाया हुआ है यहाँ पर, और वापस से इसको पैक करना है। अभी तो मैं आपको बस ये दिखा देता हूँ। चलिए ये देखिए ये बटन मैं दबाता हूँ यहाँ पर तो ये लाइट ग्लो करती है यहाँ पर, और बाकी जो है ये अभी चेंज करना है। चलिए मैं इसको सोल्डर करके जो है इसको वायर को जो है सही से करके ये वाला हटा करके जो है मैं आपको जल्दी से दिखाता हूँ। आप वीडियो में बने रहें और नए